गुड मॉर्निंग बच्चों। ये देखो कितना सुंदर ट्रैक्टर है ग्रीन कलर का। चलो ट्रॉली में मिट्टी डालते हैं। ये देखो कितनी मिट्टी डाल दी है। चलो इसको आगे लेके चलते हैं। ये देखो, वाह कितना अच्छा चल रहा है। ये देखो, चलो आगे चलो। ओ वाह कितना बड़ा रैंप आ गया है। ये देखो ट्रैक्टर चढ़ भी नहीं पा रहा है। ये देखो ट्रैक्टर को बहुत जोर लगाना पड़ रहा है। ये देखो, वाह बैक जा रहा है ट्रैक्टर। ये देखो और आगे से उठ गया ट्रैक्टर। ये देखो, ये देखो आगे से उठ रहा है ट्रैक्टर। चलो इस ट्रैक्टर को बैक करते हैं, ऐसे तो नहीं चढ़ पाएगा। आगे गणेश जी बैठे हुए हैं। चलो ट्रैक्टर को बैक करते हैं और इसको ट्राली को रिता देते हैं, पंप चक देते हैं ट्राली का। ये देखो, ये देखो बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों। ये देखो ट्राली को रिता दिया है। ये देखो खाली कर दिया ट्राली को और ये रैंप को हटाते हैं। देखते हैं इसके नीचे क्या निकल रहा है बच्चों। ये देखो, ये देखो दो टायर दिख रहे हैं। ये पता नहीं क्या है बच्चों। ये देखो, ये देखो निकल गया, निकल गया। ये देखो टायर घूम रहे हैं इसके। ये देखो, वाह ये तो ट्रॉली निकल गई है। ये देखो कितनी शानदार ट्रॉली है ये तो, वाह। ये देखो गणेश जी कैसे बोल रहे हैं। ये देखो, ये देखो गणेश जी बोल रहे हैं, पता नहीं आवाज़ नहीं आ रही है। ये देखो गणेश जी के नीचे क्या है। ये देखो, वाह ये देखो कार, मिनी कार, मिनी कार। ये देखो छोटी कार, ये देखो वाइट कलर की कार बच्चों। ये देखो कितनी सुंदर चल रही है। ये देखो और इसको यहाँ पे छोड़ दे। ये देखो बड़ी कार आ गई है। ये देखो कितनी शानदार है। ये देखो बच्चों, और ये आगे टच हो गई है। ये एक्सीडेंट हो गया है ट्रक के साथ। ये देखो पीछे भी हो गया है। ये देखो कार के अंदर लग गई है कार। ये देखो, और ये मिनी कार को इस कार के ऊपर रख दिया है बच्चों। ये देखो गणेश जी भी इस कार के ऊपर आ गए हैं बच्चों। ये देखो, ये देखो कितनी शानदार कार लग रही है अब। ये देखो चलो चलते हैं इसको लेकर। ये देखो चलो यहाँ पे रोकते हैं। ये देखो बच्चों कितना शानदार, ये क्या निकल रहा है यहाँ पे। ये देखो चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों। ये देखो कितना बड़ा टॉय निकल रहा है। ये देखो, ये देखो कितना बड़ा खिलौना है। ये देखो, वाह ये तो बड़ी जिप्सी लग रही है। वाह ओ नो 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 नो, ओ नो नो नो, इनमें तो वजन ही बहुत है। वाह ये तो लकड़ी की है, वुडन की जिप्सी है। ये देखो, वाह ये तो ब्लू कलर की है। वाह वाह कितनी अच्छी है। वाह और ये फंस गई है। ये देखो बच्चों, वाह ओ नो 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 नो, बेक करते हैं इसको। वो एक्सीडेंट हो गया। और ये ट्रक, ये ऑयल ट्रक है। ये देखो बच्चों ये भी फंस गया है। वाह कैसे कर रहा है ये, ओ नो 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 नो, इसको अब निकालना कठिन होगा। ये देखो फंस गया है ये तो। वाह चलो निकालते हैं इसको। वाह काफ़ी मस्त, काफ़ी जोर लगाना पड़ रहा है। वाह वाह ये निकल गया, निकल गया, अभी निकला नहीं है। और ये जिप्सी से निकाल दिया इसको। वाह कितना जोर लग रहा है। और ये उठ गया आगे से ट्रक। वाह बच्चों ये देखो, चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों। वाह वो हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया है। ये देखो आरसी हेलीकॉप्टर। वाह चलो इसको छोड़ते हैं। और ये मिलिट्री हेलीकॉप्टर, वाह ये भी खराब हो गया है। वाह चलो देखते हैं, इसके ऊपर रखते हैं। वाह ये देखो जिप्सी पर रख दिया। और ये एक और ट्रैक्टर, वाह ब्लू कलर का महिंद्रा ट्रैक्टर। वाह बच्चों कितना शानदार है। और ये जेसीबी, ये देखो उल्टी हुई है और इसके टायर भी नहीं है बच्चों। ये देखो इसको छोड़ते हैं। वाह गुड नाइट बच्चों।